अगर प्रेग्नेंट महिला को सर्दी खांसी और जुकाम हो जाता है तो वो कुछ घरेलू उपाय कर सकती हैं, क्योंकि प्रेगनेंसी में ज़्यादा दवाइयाँ नहीं खानी होती। आप गर्म पानी में थोड़े से विक्स डालकर इसका 2 बार भाप ले सकती हैं। सोने के समय 1 बार भाप ज़रूर लें और गर्म पानी में थोड़े से नमक डालें और इसका दिन में 2 बार गलाला करें। इससे भी बहुत आराम होगा। और ज़्यादा नाक जाम है तो आप गर्म कपड़े से नाक की सेकाई करें, इससे आपकी नाक खुल जाएगी। और अगर खांसी आ रही है तो आप आधा चम्मच अदरक के रस को निकालें और इसमें शहद मिलाकर खा लें। इससे खांसी में बहुत जल्दी आराम होगा, लेकिन आधा चम्मच से ज़्यादा अदरक के रस को ना लें। और सुबह उठने के बाद 1 गिलास पानी में 1 चम्मच शहद डालें और आधा चम्मच नींबू का रस डालें और इसको पी लें। इससे भी सर्दी खांसी जुकाम में बहुत जल्दी आराम होगा।